दोस्तों यह लड़की दोनों आपसी में बात कर रही होती हैं, तभी ये लड़की अपना फोन रख के वहाँ से चली जाती है। इसके बाद यह लड़की उस लड़की का फोन लेती है और उसके फोन पे बहुत ही खतरनाक वाला वॉलपेपर लगाने लगती है। यह लड़की उसके फोन में टूटी हुई स्क्रीन का वॉलपेपर लगा देती है। अभी इस फोन के संग लास्ट में बहुत ही खतरनाक सीन होने वाला है, लेकिन उसे देखने से पहले अगर आप इस तिरंगे का सच्चे दिल से सम्मान करते हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। फाइनली यह लड़की वहाँ पे आती है और अपना फोन की टूटी हुई स्क्रीन देख के लड़की पे गुस्सा करने लगती है। फिर इस लड़की को बहुत ही गुस्सा आता है और गुस्से में आकर लड़की अपना ही फोन तोड़ देती है।